aquatic रिव्यू अगेन एंड इस बार ब्लू लाइटिंग नहीं है, इस बार है रेड लाइटिंग। सो आज मेरे पास कुछ बढ़िया वीडियोस है जो मैं तुम लोग के साथ शेयर करना चाहता हूँ एंड दिस टाइम इट्स गेमिंग वर्जन। मेरे पास कुछ क्लिप्स है जो कि बहुत ही ज्यादा रिलेटेड है गेमिंग से एंड गेमर से बेसिकली। लेट्स डाइव इन एंड देखते हैं तुम्हें कैसा लगता है। एंड ऑलमोस्ट मैंने भी सारे वीडियोस को कंप्लीटली नहीं देखा है। उस मॉड प्रोजेक्ट एक्वेरियम पीसी बिल्ड, मेरे को ये वीडियो काफी पसंद आया बिकॉज यहाँ पे कुछ अलग ही करने की कोशिश की है। ओह माय गॉड, GeForce GTX 1070। सो यहाँ पे एक्वेरियम को एज अ कूलिंग सिस्टम यूज करने की कोशिश करी गई है इस वीडियो में। लेट्स सी। ओह व्हाट्स सो लाउड। The secret of aquarium computer. Let's see. Oh, detailing, हाँ detailing, पीछे में gravels, बढ़िया बात है। वेट अ सेकेंड, ये नॉर्मल वाटर ही होगा ना? डिस्टिल। क्या मैं अपने ग्राफिक्स कार्ड को पानी में डुबा सकता हूँ एंड स्टिल वो काम करेगा? ओह, हार्डस्केप्स, नाइस। What the heck? Java Moss? Seriously? So ये वाटर ही था एंड Java Moss सरवाइव कर सकता है अगर उसे लाइटिंग मिले तो उसे कोई CO2 की जरूरत नहीं पड़ती है। Alright? वो एंडलर्स, ये एंडलर्स ही है ना? बट सच बताऊं तो तुम्हें अभी फिश इसमें ऐड नहीं करनी चाहिए थी। आई नो ये जस्ट एक प्रोजेक्ट है तुम्हारे लिए, एक्वेरियम पीसी बिल्ड, बट स्टिल इट्स वाज नॉट इम्पोर्टेंट तुम उसमें फिश छोड़ दो अभी। हालांकि मैं क्या सो यहाँ पे 2 लेयर कैसे बना, मेरे को ये चीज समझ नहीं आ रहा। वो What they are up to? जिसको भी समझ में आया मेरे को थोड़ा समझा दो। यहाँ पे ये डबल लेयर कैसे बन रखा? ये कोई और लिक्विड में है एंड ऊपर में पानी है। Am I right? Next. Alright, so yeah, we're actually doing, we believe the first Windows 10 Mineral PC video. So you can see this actually is Windows 10. Actually, we're going to show us filling it up and see if it really works or not, because we've actually never done this before. How can it be possible? ये चीज तो मैंने अपने स्कूल में भी पढ़ी थी कि वाटर कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी, तो ये पानी बिल्कुल भी ये यूज नहीं करने। एंड इससे पहले वाले वीडियो में भी आई थिंक सो वो जो लेयरिंग था उसके नीचे वाला पानी नहीं था, वो ये मिनरल था। पता नहीं कौन सा मिनरल है, मेरे को पता भी नहीं है। This is a little bit of baby oil, a little bit of mineral oil. So yeah, it's pretty awesome. अच्छा, सब तेल का कमाल है। वेलकम टू SAQL गेमिंग हाउस 2.0। पिछले साल 2020 हमने आपको दिखाया था कि है। 1 साल में हम कहां पहुंच चुके थे। अब आप ये सोचिए अगले 1 साल में हम कहां पहुंच चुके हैं। इंडिया की सबसे बड़ी गेमिंग फैसिलिटी एंड द बिगेस्ट गेमिंग हाउस टू हैव एवर बीन मेड इन इंडिया। दिस स्पेस ऑफ 15,000 स्क्वायर फीट विल बी द होम फॉर एवरी। ठीक है, आई एम डन। तो गाइज ये हमारे पूरे फैसिलिटी का फर्स्ट फ्लोर है एंड एक कॉमन स्पेस है जहां पे सब लोग आके चिल करते हैं। द मोमेंट ऑफ ट्रूथ यहाँ पे आ चुका है एंड मेरे कैलकुलेशन के हिसाब से मॉडल का साइज देखूं यहाँ पे और एक्वेरियम का साइज देखूं, सो मेरे को जहां तक लग रहा है ये 4 से 5 फीट का एक्वेरियम हो सकता है। लेकिन से पहले हमारा सर ये एक्चुअली 5 फीट का एक्वेरियम है, 6 भी हो सकता है। आई एम नॉट श्योर, बट मैं यहाँ पे अगर एक्वेरियम का हालत के बारे में बोलूं सो
क्या मैं एक एशियन अरवाना के साथ एंजल्स को देख रहा हूँ? मेरे को नहीं पता कि ये अरवाना के पेट में कब जाएंगे वो चिप्स जो तुमने ऐसे छोड़ के रखे हैं उसके लिए, बट हमारे जो अरवाना है यहाँ पे ओके सबके साथ मिलजुल के रह रहे हैं। अभी अडेप्ट करने में टाइम लगा, लेकिन अब मिल के रह रहे हैं, मस्त वाला एकदम। मॉर्टल भाई, मॉर्टल, इतना बात तो सुन के लग रहा है कि मॉर्टल को फिशेस के बारे में नॉलेज तो है, बट क्या ये चीज पॉसिबल है? एंजल्स को मैं अरवाना के साथ रख सकता था। देखो बूट कैंप वासियों, मेरी बात ध्यान से सुनो। जितना रिसर्च तुम लोग करते हो अपनी गेमिंग के बारे में, जितना नॉलेज लेते हो, थोड़ा सा नॉलेज और ले लेते एंड अरवाना को थोड़ा सा बढ़िया। हालांकि अरवाना के लिए वो काफी अच्छा स्पेस है, मैं ये नहीं कह रहा कि अरवाना उसमें सरवाइव नहीं कर पाएगा, बट तुम्हारी फिश कॉम्बिनेशन में थोड़ी सी कमी हो गई है, बट स्टिल मत कहने से बड़े लोग। एनीवेज, इस वाली वीडियो के लिए बस इतना ही। चैनल पर नया हो तो सब्सक्राइब करो। मैं मिलता हूँ तुमसे अगली वाली वीडियो में। एंड अगर तुम लोग चाहते हो कि मैं कुछ ऐसी वीडियो पर रिएक्ट करूँ, सो तुम लोग मुझे टैग कर सकते हो, बता सकते हो, इंस्टाग्राम पे आओ आराम से। और अगर तुम लोग चाहते हो कि तुम्हारी भी टैंक इस चैनल पे रिव्यू हो, तो जाओ इंस्टाग्राम पे पोस्ट करो, मुझे टैग कर देना। इंस्टाग्राम का लिंक होगा अबाउट सेक्शन में। और हाँ, अगर तुम लोग रेडिट पे हो तो तुम लोग जाके वहां पे एक्वाटिक मीडिया सर्च मार के वहां पे भी तुम लोग पोस्ट कर सकते हो अपने एक्वेरियम। वहां से तो डेफिनेटली तुम्हारे इस चैनल पे रिव्यू होने के लिए तुम्हारे टैंक डेफिनेटली आएंगे, क्योंकि रेडिट पे मैं थोड़ा सा एक्टिव रहने वाला हूँ, देखने वाला हूँ कैसे सीन चलते हैं एंड कुछ डिस्कस भी करेंगे। आ जाना आराम से। मिलते हैं, बाय बाय।